अस्सलाम वालेकुम। यूनुस इंस्टीट्यूट पर खुशामदीद। आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि मुल्तान जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट आ चुका है इरिगेशन डिपार्टमेंट के लिए। हम देख लेते हैं कौन-कौन से बच्चे जिन्होंने क्वालीफ़ाई कर लिया फॉर इंटरव्यू के लिए और कितनी सीटें थी, कितने लोगों ने क्वालीफ़ाई किया है। और अगर आप इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हैं तो ये आपकी स्क्रीन पे नंबर शो हो रहा है, आप इस नंबर पे राब्ता करके अपने इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं। इंशाल्लाह जल्द ही मैं एक डेमो क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे अपलोड करूँगा, जिसमें आपको पता चल जाएगा कि हम इस इंटरव्यू क्लास के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें तैयार करवाएँगे। तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं। सबसे पहले रिटन टेस्ट ऑफ वेरियस पोस्ट, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और ये हमारे पास जो रिजल्ट आए हैं रिटन टेस्ट के हवाले से और टाइपिंग टेस्ट के बाद असिस्टेंट डायरेक्टर का है, फिर माइक्रोबायोलॉजिस्ट का है, फिर प्लानिंग ऑफिसर का है और उसके बाद टाइपिंग टेस्ट ऑफ जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर मुल्तान। ये 12वीं स्केल की जॉब है ऑन द कॉन्ट्रैक्ट बेसिस फॉर पीरियड ऑफ 3 ईयर इन द पंजाब इरिगेशन डिपार्टमेंट के अंदर। ये 86 जी का है और ये हमारे पास 35 पोस्ट थी, 27 ओपन मेरिट थे। उसके बाद जी एक स्पेशल पर्सन कोटा की थी, माइनॉरिटी कोटा की 2 थी, वुमेन कोटा की 5 सीटें थी। तो ये जी हमारे पास टोटल इस तरह से सीटों की डिवीज़न थी। और जो हमारे पास लोग सेलेक्ट हुए हैं, मतलब इसमें जितने लोग आए हैं वो आए हैं जी 65 लोग फॉर इंटरव्यू के लिए उन्होंने क्वालीफाई किया है। तो ये हमारे पास जी 1 से लेके 12 तक ये लोग हैं, फिर 13 से लेके हमारे पास जी 23 तक, देन 32 तक और उसके बाद जी 33 से लेके 45 तक, फिर 57 तक एंड देन 65 तक। और वुमेन का कोटा के अगेंस्ट ये 12 कैंडिडेट्स फीमेल ऐसी हैं जिन्होंने मेरिट नंबर 4 से लेके 11 तक और 42, 43, 55 और 56 ये वुमेन्स ने वुमेन कोटा के ऊपर भी और ओपन मेरिट के अगेंस्ट दोनों पर ने क्वालीफाई किया है। और 2 कैंडिडेट ऐसे हैं जो मतलब जिन्होंने 6 और 51 सीरियल नंबर वाले उन्होंने ओपन मेरिट पर भी और माइनॉरिटी कोटा पर भी क्वालीफाई किया है। और स्पेशल पर्सन कोटा के अगेंस्ट किसी बच्चे ने भी क्वालीफाई नहीं किया फॉर इंटरव्यू के लिए। ये थी हमारी आज की वीडियो, जिसमें आपने देखा कि जो रिज़ल्ट आ चुका है इंशाल्लाह इस तरह बाकी जितने भी डिवीजन्स हैं उनका भी ऐसा-ऐसा रिज़ल्ट आना शुरू हो जाएँगे। और अगर आप इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हैं, ये नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहे हैं। दुआ में रखिएगा। स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफ़िज़।